ਠੀਕ ਹੈ। ਲਾਸਟ ਕਲਾਸ 'ਚ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਆਪਾਂ ਸਿੱਖਿਆ ਸੀ ਮੈਂਬਰ ਵੇਰੀਏਬਲਸ ਬਣਾਉਣੇ, ਮੈਂਬਰ ਫੰਕਸ਼ਨ ਬਣਾਉਣੇ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਮੈਂਬਰ ਫੰਕਸ਼ਨਸ ਦਾ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ, ਮੈਂਬਰ ਵੇਰੀਏਬਲਸ ਦਾ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਆਊਟਸਾਈਡ ਦੀ ਕਲਾਸ ਐਂਡ ਇਨਸਾਈਡ ਦੀ ਕਲਾਸ। ਇਨਸਾਈਡ ਦੀ ਕਲਾਸ ਵੀ ਆਰ ਯੂਜ਼ਿੰਗ ਡੋਲਰ ਦਿਸ, ਡੋਲਰ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦਾ ਓਬਜੈਕਟ ਆਫ ਕਰੰਟ ਕਲਾਸ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਕੰਸੈਪਟ ਆਪਾਂ ਜੋ ਨੋਰਮਲ ਸਿੰਪਲ ਜੀ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਬਣਾ ਕੇ ਟੈਸਟ ਕੀਤੇ ਸੀ। ਨੈਕਸਟ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਆਪਣਾ ਕਵਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਮੈਂਬਰ ਫੰਕਸ਼ਨ ਮੈਥਡਸ ਤੱਕ, ਕਰੈਕਟ? ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਆਪਾਂ ਚੈੱਕ ਵੀ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਵੀ ਕਰਕੇ ਦੇਖੇ ਸੀ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਇੱਕ ਸਿੰਪਲ ਜਿਹਾ ਕੰਸੈਪਟ ਹੈ ਜੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੰਟਰਵਿਊ 'ਚ ਨੋਰਮਲੀ ਐਵਰੀ ਟਾਈਮ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਏਗਾ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹ ਫਰੈਸ਼ਰ ਵਾਸਤੇ ਹੋਵੇ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਸੀਨੀਅਰ ਵਾਸਤੇ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਕਰਨ ਲਈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਹੀ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਡਿਫਰੈਂਸ ਬਿਟਵੀਨ ਇਨਕਲੂਡ ਐਂਡ ਰਿਕੁਆਇਰ, ਦਾ ਰਿਕੁਆਇਰ ਫੰਕਸ਼ਨ ਇਜ ਆਈਡੈਂਟੀਕਲ ਟੂ ਇਨਕਲੂਡ, ਸੇਮ ਜਿਹਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇਨਕਲੂਡ ਵਰਗਾ, ਐਕਸੈਪਟ ਦੈਟ ਇਟ ਹੈਂਡਲਸ ਐਰਰ ਡਿਫਰੈਂਟਲੀ। ਐਕਸੈਪਟ ਕੀ ਇਸ 'ਚ, ਬਸ ਇਹ ਐਰਰ ਹੈਂਡਲਿੰਗ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਡਿਫਰੈਂਟਲੀ ਕਰਦਾ ਇਨਕਲੂਡ ਨਾਲ। ਇਫ ਐਨ ਐਰਰ ਅਕਰ, ਅਗਰ ਐਰਰ ਆ ਗਈ, ਦਾ ਇਨਕਲੂਡ ਫੰਕਸ਼ਨ ਜਨਰੇਟਸ ਅ ਵਾਰਨਿੰਗ, ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਇਨਕਲੂਡ ਫੰਕਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਕਰੇਗਾ, ਉਹ ਇੱਕ ਵਾਰਨਿੰਗ ਜਨਰੇਟ ਕਰੇਗਾ। ਬਟ ਦਾ ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਵਿਲ ਕੰਟੀਨਿਊ ਐਗਜੀਕਿਊਸ਼ਨ, ਬਟ ਜੋ ਆਪਾਂ ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਰਾਈਟ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜੋ ਆਪਣਾ ਕੋਡ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਐਗਜੀਕਿਊਟ ਕਰੇਗਾ ਕਰੇਗਾ, ਇੱਕ ਜਸਟ ਵਾਰਨਿੰਗ ਆਏਗੀ, ਬਟ ਆਪਣਾ ਕੋਡ ਪ੍ਰੋਪਰ ਵਰਕਿੰਗ ਮੋਡ 'ਚ ਰਹੇਗਾ। ਦਾ ਰਿਕੁਆਇਰ ਜਨਰੇਟਸ ਅ ਫੈਟਲ ਐਰਰ ਇਨਸਟੈਂਟ, ਕੀ ਕਰੇਗਾ, ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਇਨਕਲੂਡ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰਨਿੰਗ ਜਨਰੇਟ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਬਟ ਰਿਕੁਆਇਰ ਕੀ ਕਰੇਗਾ, ਉਹ ਜਨਰੇਟ ਕਰੇਗਾ ਇੱਕ ਫੈਟਲ ਐਰਰ, ਇੱਕ ਐਰਰ ਜਨਰੇਟ ਕਰੇਗਾ। ਐਂਡ ਦਾ ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਵਿਲ ਸਟੋਪ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸਕ੍ਰਿਪਟਸ ਆ ਆਪਣੀ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਰੁੱਕ ਜਾਏਗੀ, ਸਟੋਪ ਕਰ ਜਾਏਗੀ, ਕਰੈਕਟ? ਰਿਕੁਆਇਰ ਅਤੇ ਇਨਕਲੂਡ 'ਚ ਕੀ ਡਿਫਰੈਂਸ ਹੈ, ਨੋਰਮਲ ਸਿੰਪਲ ਲੈਂਗੁਏਜ 'ਚ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਰਿਕੁਆਇਰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਫਾਈਲ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰਾਈ, ਇਫ ਵੀ ਹੈਵ ਇਨਕਲੂਡਿਡ ਅ ਫਾਈਲ, ਕੋਈ ਵੀ ਫਾਈਲ ਆਪਾਂ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰਵਾਈ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਾਥ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਫਾਈਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ, ਰਿਕੁਆਇਰ ਕੀ ਕਰੇਗਾ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਐਰਰ ਦੇ ਦੇਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਹੈ ਉਹ ਸਟੋਪ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਐਗਜੀਕਿਊਟ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਨਕਲੂਡ ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਕਰੇਗਾ, ਉਹ ਜਸਟ ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰਨਿੰਗ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰੇਗਾ, ਬਟ ਐਗਜੀਕਿਊਸ਼ਨ ਹੋਏਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਸਿੰਪਲ ਜਿਹਾ ਜੋ ਆਪਾਂ ਲਾਸਟ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਦੋ ਪਾਰਟਸ 'ਚ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਕੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕੀ ਇਹ ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਗਲਤ ਕਹਿ ਰਿਹਾ। ਆਪਾਂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਫਸਟ ਡੋਟ ਪੀ ਐਚ ਪੀ, ਇਨ ਫਸਟ ਡੋਟ ਪੀ ਐਚ ਪੀ ਵੀ ਹੈਵ ਕ੍ਰੀਏਟਿਡ ਅ ਕਲਾਸ ਸੀ ਐਲ ਐਸ ਫਸਟ, ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਕਲਾਸ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤੀ, ਇਨ ਕਲਾਸ ਵੀ ਡਿਕਲੇਅਰ ਟੂ ਵੇਰੀਏਬਲਸ, ਟੂ ਮੈਂਬਰ ਵੇਰੀਏਬਲਸ, ਨੇਮ ਐਂਡ ਏਜ, ਔਲਸੋ ਵੀ ਹੈਵ ਕ੍ਰੀਏਟਿਡ ਅ ਟੂ ਮੈਂਬਰ ਫੰਕਸ਼ਨਸ, ਟੂ ਮੈਂਬਰ ਫੰਕਸ਼ਨਸ ਆਪਾਂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤੇ, ਸੈਟਵੈਲ ਐਂਡ ਗੈਟਵੈਲ। ਸੈਟਵੈਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਵੀ ਆਰ ਪਾਸਿੰਗ ਟੂ ਆਰਗੂਮੈਂਟਸ, ਆਪਾਂ ਦੋ ਆਰਗੂਮੈਂਟ ਪਾਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਐਂਡ ਅਸਾਈਨਿੰਗ ਟੂ ਆਵਰ ਮੈਂਬਰ ਵੇਰੀਏਬਲਸ, ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਮੈਂਬਰ ਵੇਰੀਏਬਲਸ ਨੂੰ ਉਹ ਆਰਗੂਮੈਂਟ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਅਸਾਈਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਗੈਟਵੈਲ 'ਚ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਜਸਟ ਵੀ ਆਰ ਰੀਡਿੰਗ ਮੈਂਬਰ ਵੇਰੀਏਬਲਸ, ਆਪਾਂ ਮੈਂਬਰ ਵੇਰੀਏਬਲਸ ਨੂੰ ਰੀਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਗੈਟਵੈਲ 'ਚ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਮੈਂਬਰ ਵੇਰੀਏਬਲਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਰੀਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕਰੈਕਟ? ਬਸ ਇਹ ਸੇਮ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਮੈਂਬਰ ਫੰਕਸ਼ਨਸ ਕੋਲ ਕਰਵਾਏ, ਸੈਟਵੈਲ ਗੈਟਵੈਲ, ਸੈਟਵੈਲ ਐਂਡ ਗੈਟਵੈਲ, ਸੈਟਵੈਲ ਐਂਡ ਗੈਟਵੈਲ, ਇਹ ਸਿੰਪਲ ਜਿਹਾ ਕੋਡ ਸੀ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਆਪਣੀ ਫਸਟ ਡੋਟ ਪੀ ਐਚ ਪੀ ਨੂੰ ਦੋ ਫਾਈਲਸ 'ਚ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਵੀ ਆਰ ਡਿਵਾਈਡਿੰਗ ਆਵਰ ਕੋਡ ਇਨ ਟੂ ਫਾਈਲਸ, ਟੂ ਫਾਈਲਸ 'ਚ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਵਾਏ? ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਡਿਫਰੈਂਸ ਜੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੰਕਲੂਡ ਐਂਡ ਰਿਕੁਆਇਰ ਦਾ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਉਹ ਕਰੈਕਟ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਨਿਊ ਫਾਈਲ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਵੀ ਆਰ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਅ ਨਿਊ ਫਾਈਲ, ਨੇਮ ਦੇਵਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਓਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਨਾਮ ਦੇਤਾ ਯੂਜ ਫਸਟ ਡੋਟ ਪੀ ਐਚ ਪੀ। ਜੋ ਆਪਣਾ ਕੋਡ ਸੀ ਯੂਜ ਵਾਲਾ ਉੱਪਰ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨਾ ਸਿੰਪਲ, ਇਹ ਆਪਾਂ ਫਾਈਲ ਅਲੱਗ ਕਰ ਲਈ, ਮੀਨਸ ਆਪਾਂ ਫਾਈਲ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਏਟ ਕਰਨੀ ਆ। ਅ ਵਨ ਫਾਈਲ ਵੇਅਰ ਵੀ ਆਰ ਕ੍ਰੀਏਟਿੰਗ ਕਲਾਸ, ਇਨ ਅਨਦਰ ਫਾਈਲ ਵੀ ਆਰ ਯੂਜਿੰਗ ਕਲਾਸ, ਇੱਕ ਫਾਈਲ 'ਚ ਆਪਾਂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸੈਕਿੰਡ ਫਾਈਲ 'ਚ ਆਪਾਂ ਉਸ ਕਲਾਸ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਨੋਰਮਲੀ ਇਹੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ,
एक कोई भी सीनियर पर्सन है उन्हें अपन लॉजिक्स बिल्ड करके प्रोवाइड करते, या मैं या तुसी हो, तुसी की कर रहे हो भी अपनी अगे फ्यूचर से अपन कोड मेंटेनिंग ईजी रहे, तो आप लॉजिक फाइल्स एक अलग क्रिएट करके रख रहे हैं सिंपल नॉर्मल जिमें आप कोर PHP प्रोजेक्ट से करा। हूँ आप फाइल में मैनेज करना यूज़ करने वाले तो बहुत जने होंगे ना, एक कॉमन जहा प्रोजेक्ट बनाया कॉमन जो लॉजिक्स आप क्रिएट करके रख ले, यूज़ आप मल्टीपल प्रोजेक्ट्स से करने हैं, तो इस करके वी आर डिवाइडिंग आवर कोड इन टू फाइल्स, आप अपने कोड को दो फाइल्स से डिवाइड कर रहे हैं। मैं कोड कट किया, ये क्लास में यूज़ करने वास्ते मैं इस पेज का भी जरूरत है, इस पेज में यूज़ करना पड़ेगा, इस पेज में मैं इनकलूड कर रहे हैं यूज़ फर्स्ट डॉट PHP से, आई एम इनक्लूडिंग फर्स्ट डॉट PHP फाइल इन यूज़ फर्स्ट डॉट PHP अपन इस से इनकलूड कर रहे हैं। नाउ जो आप कम कर रहे सी फर्स्ट डॉट PHP ना वो कम आप कर सकते हो यूज़ फर्स्ट डॉट PHP ना, जे आप फाइल इनकलूड पाथ सही मिल रहा इनू, इफ वी आर राइटिंग एग्जैक्ट पाथ दैन इट विल वर्क फाइन सेम एज वर्किंग फर्स्ट डॉट PHP, जिमें फर्स्ट डॉट PHP कम कर रही सी सही उस तरह अपना यूज फर्स्ट डॉट PHP भी वर्क प्रोपर करेगी। रन करके देखिए अपनी फाइल लोकलोस्ट डेवेक्स सर्वर नहीं स्टार्ट, सर्वर स्टार्ट कर लेने हैं। मैं अपना सर्वर लैंप स्टार्ट कर लिया, वैसे अपना इवनिंग फॉर PHP इन इवनिंग फॉर PHP वी हैव कोड इन ओप्स फाइल इज यूज फर्स्ट डॉट PHP कर रहे हैं ना वर्क, सेम वर्क वी हैव जस्ट डिवाइडेड आवर कोड इन टू फाइल्स, टू फाइल्स से अपना कोड डिवाइड करता। हूँ अकॉर्डिंग टू आवर जो आप डिस्क्राइब किया जो अपन डिफराइज किया डिफरेंस बिटवीन इनकलूड एंड रिक्वायर इट हैंडल्स एरर डिफरेंशियटली, इफ एन एरर अकर द इनकलूड फंक्शन जनरेट्स अ वार्निंग, चेक करिए जे एरर अकर आ जाए इनकलूड फंक्शन की करेगा अपन वार्निंग जनरेट करेगा। आप इस तरह करिए ब्रैकेट लगाए कोई फर्क नहीं है डिफरेंस नहीं है, ठीक है दोनों ही काम करते हैं जिम्मे मर्जी कर सकते हैं। हूँ देखो फर्स्ट डॉट PHP जे अपने को पाथ सही आ रहा, इफ वी आर राइटिंग एग्जैक्ट पाथ सही चल रहा कोई इशू नहीं है। मान लो मैं हूँ पाथ फाइल नेम गलत कर दिना, मैं फाइल नेम करता फर्स्ट 5.php कि अपने को फर्स्ट 5.php एग्जिस्ट है नहीं है ना, बट ये फिर भी ये अंदर जाएगा और नेक्स्ट एरर शो करेगा। इनू प्रूव करने वास्ते मैं क्या कर रहा इतने लगा रहा फाइल वर्किंग करंट फाइल वर्किंग फाइल नू अपर रिफ्रेश करिए आ गया ना अपने बोला रहा इंक्लूड फर्स्ट 5.php फाइल फेल टू ओपन स्ट्रीम नो सच फाइल और डायरेक्टरी ऑन लाइन नंबर 2 मतलब अपने को डायरेक्टरी फाइल एग्जिस्ट नहीं करती। बट जो तुम ध्यान देखोगे करंट फाइल वर्किंग उस तो जो नैक्सट वाला कोड अपना वर्क कर रहा है चल रहा है चल रहा है, उस तो बाद उन्हें क्लास फर्स्ट नोट फाउंड मतलब उस तो नैक्सट वाली भी एरर उन्हें शो की मीनस उन्हें पाथ नहीं मिलया कोई इशू नहीं, बट जो अपना नैक्सट वाला कोड है वह चल रहा है फाइल
ਇਹ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਦੂਸਰੀ ਫਾਈਲ ਤੋਂ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਜੇ ਫਾਈਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ ਤਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਹਾਂ ਚੱਲੇਗਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ। ਆਪਾਂ ਜਸਟ ਐਗਜ਼ੀਕਿਊਸ਼ਨ ਚੈੱਕ ਕੀਤੀ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਨਕਲੂਡ ਐਂਡ ਰਿਕੁਆਇਰ 'ਚ ਡਿਫਰੈਂਸ। ਇਨਕਲੂਡ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਜੇ ਐਰਰ ਆ ਗਈ ਮੀਨਸ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਫਾਈਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ, ਉਹਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵਾਰਨਿੰਗ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਬਟ ਦ ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਵਿਲ ਕੰਟੀਨਿਊ ਐਗਜ਼ੀਕਿਊਸ਼ਨ, ਬਟ ਆਪਣੀ ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਸਹੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਦ ਰਿਕੁਆਇਰ ਕੀ ਕਰਿਆ, ਦ ਰਿਕੁਆਇਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਦ ਰਿਕੁਆਇਰ ਜਨਰੇਟ ਅ ਫੈਟਲ ਐਰਰ, ਉਹ ਕੀ ਕਰੇਗਾ, ਉਹ ਜਨਰੇਟ ਕਰੇਗਾ ਇੱਕ ਐਰਰ ਐਂਡ ਦ ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਵਿਲ ਸ਼ੋ, ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਆਪਣੀ ਉੱਥੇ ਹੀ ਰੁਕ ਜਾਏਗੀ। ਚੈੱਕ ਕਰੀਏ, ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ ਸੀ ਇਨਕਲੂਡ ਦਾ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਰਿਕੁਆਇਰ। ਮੈਂ ਸੇਮ ਫਾਈਲ ਕਾਪੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਦੇਖੋ ਆ ਗਿਆ ਨਾ, ਰਿਕੁਆਇਰ ਫਸਟ 5.php ਫੇਲਡ ਟੂ ਓਪਨ ਸਟ੍ਰੀਮ, ਫੈਟਲ ਐਰਰ ਰਿਕੁਆਇਰ ਫੇਲਡ ਓਪਨ ਰਿਕੁਆਇਰਡ ਫਸਟ 5.php, ਮਤਲਬ ਐਰਰ ਦਿੱਤੀ, ਉਹਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਲਾ ਕੋਡ ਵੀ ਸਕਿੱਪ ਕਰਤਾ, ਮਤਲਬ ਐਰਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਲਾ ਕੋਡ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ। ਇਨਕਲੂਡ ਵਾਲੇ ਕੇਸ 'ਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਲਾ ਕੋਡ ਸਹੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਇਟ ਵਿਲ ਜਨਰੇਟਸ ਓਨਲੀ ਵਾਰਨਿੰਗ, ਇਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵਾਰਨਿੰਗ ਜਨਰੇਟ ਕਰਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਰਿਕੁਆਇਰ ਆ ਉਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਐਰਰ ਜਨਰੇਟ ਕਰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਨੋਰਮਲੀ ਯੂਜ 'ਚ ਹੁੰਦੀ ਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਡਿਫਰੈਂਸ ਬਿਟਵੀਨ ਇਨਕਲੂਡ ਵੰਸ ਐਂਡ ਇਨਕਲੂਡ, ਇਹ ਨੋਰਮਲ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੰਟਰਵਿਊ ਵਗੈਰਾ 'ਚ ਪੁੱਛੇ ਹੀ ਜਾਣਗੇ। ਫਰੈਸ਼ਰਸ ਜਦੋਂ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਸਰਚ ਕਰੋਗੇ ਨੋਰਮਲੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਕਰਨ ਲਈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਦ ਇਨਕਲੂਡ ਵੰਸ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਇਜ਼ ਆਈਡੈਂਟੀਕਲ ਟੂ ਇਨਕਲੂਡ, ਕਰੈਕਟ, ਐਕਸੈਪਟ PHP will check if the file has already been included. PHP check karegi je te file already included hai, and if so not included, je nahi hai it again not include it again, jo nahi hai to unko ki karegi include kar degi again. Je te include once hai normal language che karegi gal include once, ek bari hi include karegi file, include ki karegi, matlab main class ਫਾਈਲ ਏ ਇਨਕਲੂਡ ਕੀਤੀ ਬੀ 'ਚ, ਠੀਕ ਹੈ, ਬੀ ਨੂੰ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰਤਾ ਸੀ 'ਚ, ਕਲਾਸ ਏ ਚੱਲੇਗੀ ਸਾਰਿਆਂ 'ਚ, ਉਹ ਵਰਕ ਕਰੇਗੀ ਕਰੇਗੀ, ਉਹਦੀ 'ਚ ਜੋ ਆਪਣੀ ਐਰਰ ਹੈ ਉਹ ਜਨਰੇਟ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗੀ, ਉਹ ਪ੍ਰੋਪਰ ਚੱਲਦਾ ਰਹੇਗਾ। ਇਨਕਲੂਡ ਵੰਸ 'ਚ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਹੀ ਵਾਰੀ ਲੋਡ ਕਰਵਾਤਾ ਡੇਟਾ, ਦੂਸਰੀ ਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਕਰਵਾਓਗੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਐਰਰ ਨਹੀਂ ਦੇਗਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਦਿੰਦਾ ਸਮਝਾਉਣਾ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏਗੀ। ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕਰੈਕਟ ਕਰ ਲਈ ਜੋ ਆਪਣੀ ਐਰਰ ਸੀ, ਸਹੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਕੋਡ ਆਪਣਾ, ਕਰੰਟ ਫਾਈਲ ਵਰਕਿੰਗ ਜੋ ਆਪਾਂ ਲਾਈਨ ਸੀ ਹਟਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਇਨਕਲੂਡ, ਇਨਕਲੂਡ 'ਚ ਇਹ ਫਾਈਲ ਨੂੰ ਮੈਂ ਐਗਜੀਕਿਊਟ ਕੀਤਾ, ਸਹੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਫਾਈਲ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇਨਕਲੂਡ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਇਨਕਲੂਡ 'ਚ ਕੀ ਸੀ ਉਹਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਰੱਖਿਆ ਸੀ, ਜਿਹੜੀ ਇਨਕਲੂਡ ਵੰਸ ਹੈ ਉਹ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰੇਗੀ, ਇਨਕਲੂਡ 'ਚ ਜੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਲੋਡ ਹੋ ਗਈ ਉਹ ਦੁਬਾਰਾ ਫਾਈਲ ਨੂੰ ਲੋਡ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦੇਗੀ। ਹੁਣ ਮੰਨ ਲਓ ਮੈਂ ਫਾਈਲ ਇਸ 'ਚ ਕਲਾਸ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਕੇ ਆਲਰੇਡੀ CLS ਫਸਟ ਆਲਰੇਡੀ ਡਿਕਲੇਅਰਡ ਆ, ਕ੍ਰੀਏਟ ਆ, ਮੈਂ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰਤੀ, ਗਲਤੀ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਦੁਬਾਰਾ ਇਨਕਲੂਡ ਹੋ ਗਈ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਹੈਡਰ 'ਤੇ ਕਰਤੀ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਫੁੱਟਰ 'ਤੇ ਕਰਤੀ, ਉਹਨੇ ਸੈਕਿੰਡ ਵਾਸਤੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਐਰਰ ਦੇ ਦੇਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕੈਨ ਨੋਟ ਰੀਡਿਕਲੇਅਰ ਕਲਾਸ CLS ਫਸਟ 'ਚ। ਕਿਉਂ ਐਰਰ ਦਿੱਤੀ ਉਹਨੇ, ਵੀ ਉਹ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰਨ ਨਾਲ ਉਸ ਫਾਈਲ ਨੂੰ ਉਹ ਆਲਰੇਡੀ ਇਨਕਲੂਡਿਡ ਮੰਨ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਵਰਕ ਕਰੇਗੀ, ਉਹਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗੀ। ਸੇਮ ਇਨਕਲੂਡ ਵੰਸ, ਇਨਕਲੂਡ ਵੰਸ ਕੀ ਕਰੇਗੀ, ਉਹ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉਹਦਾ ਇੰਸਟਾਂਸ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤਾ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬਣਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰੋ, ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਕਨਫਲਿਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ, ਉਹ ਇੱਕ ਹੀ ਕਾਊਂਟ ਕਰੇਗੀ, ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਚੱਲੇਗੀ। ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਇਨਕਲੂਡ ਵੰਸ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਣਾ ਕੋਡ ਇੱਥੇ ਦੇਖੋ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਚੱਲੇਗਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਐਰਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਕਦੋਂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਜੇ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਹੁਣ ਇੱਕ ਫਾਈਲ ਆ, ਆਪਾਂ ਕਦੇ ਵੀ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਡਬਲ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰਨ ਦੀ, ਬਟ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 10-20 ਫਾਈਲਸ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਆਪਾਂ ਫਰੇਮਵਰਕ CMS ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਸ 'ਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹੈਡਰ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਫੁੱਟਰ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਸਾਈਡ ਬਾਰ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਇਨਰ ਪਾਰਟ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਐਰਰ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਆਪਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰਤੀ। ਬਟ ਇਨਕਲੂਡ ਵੰਸ ਫਸਟ .php ਇਨਕਲੂਡ ਵੰਸ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੀ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰੇਗੀ,
और दूसरी बार अकाउंट नहीं करेंगे यूज करिए अगर जो मल्टीपल फाइल्स हो मल्टीपल फाइल्स हो तो इनक्लूड वंस नु ही प्रायोरिटी रखनी चाहिए है करेक्ट इतने तक अपना कन्फ्यूजन क्रिएट है आप क्लास बनानी सीखी प्रॉपर्टीज बनानी सीखी फंक्शंस बनाने क्रिएट सीखे छोटे जे अपना इंटरव्यू परस्पेक्टिव नाल अपने कंसैप्ट भी प्रैक्टिकली क्लीयर किए नैक्सट कंस्ट्रक्टर डीस्ट्रक्टर बड़ा ही इंपोर्टेंट फंक्शंस जो अपना प्रैक्टिकल्स प्रोजेक्ट्स से प्रैक्टिकली यूज होंगे तो अपन यूज करना चाहिए अ कंस्ट्रक्टर एंड अ डिस्ट्रक्टर आ स्पेशल फंक्शन अपने को स्पेशल फंक्शंस है विच आर ऑटोमैटिकली कॉल जो अपने आप कॉल होंगे वैन एन ऑब्जेक्ट इज क्रिएटेड एंड डिस्ट्रॉयड जो भी अपना ऑब्जेक्ट बनया तो डिस्ट्रॉय या डिस्ट्रॉय होया ये अपने आप ही कॉल होंगे वी डोंट नीड टू कॉल दीज फंक्शन अपन ये कॉल करवाने की जरूरत नहीं है अपन देखो हम किन्ने फंक्शन बनाए वी हैव क्रिएटेड टू फंक्शन सैट वैल एंड गैट वैल करैक्ट सेम अपन इन्हें यूज कर रहे हैं सैट वैल यूज कर रहे हैं सैट वैल वाली फंक्शनैलिटी एग्जीक्यूट हो रही है गैट वैल यूज कर रहे हैं तो गैट वैल वैल कर रही है जो आप फंक्शन कॉल नहीं करवाते अपना कह रहे कॉल नहीं कराते तो अपना कोड नहीं चलेगा कुछ भी गैट वैल का कोड नहीं चलेगा क्योंकि इट मस्ट टू बी कॉल फंक्शंस अपन फंक्शन कॉल करवाने पैणगे जस्ट एक बार करवाया तो उन्हें अपन गैट वैल एक बार देता ठीक है बट कंस्ट्रक्टर एंड डिस्ट्रक्टर च यह चीज़ा नहीं है कंस्ट्रक्टर एंड डिस्ट्रक्टर अपने आप ही कॉल होंगे ठीक है सुखविंदर जी चलो जी आप एक कंस्ट्रक्टर एंड डिस्ट्रक्टर बना के देख लें वी हैव टू टाइप्स टू क्रिएट स्ट्रक्चर्स टू वेज टू क्रिएट स्ट्रक्चर अपना दो वे नाल अपना कंस्ट्रक्टर क्रिएट कर सकते हैं वी हैव टू वेज टू क्रिएट कंस्ट्रक्टर डिस्ट्रक्टर दो वेज है आप किवें क्रिएट कर सकते हैं कंस्ट्रक्टर डीकंस्ट्रक्टर जो अपना ऑब्जेक्ट क्रिएट होया तो कंस्ट्रक्टर कॉल होएगा जो अपने एग्जीक्यूशन कंप्लीट होगी मतलब ऑब्जेक्ट डिस्ट्रॉय हो गया काम खत्म हो गया तो अपना डिस्ट्रक्टर चलेगा अपन प्रैक्टिकली करके देखेंगे टू वेज अपने को सी एल एस कंस्ट्रक्टर बनाने दे क्लास फर्स्ट जिते क्लास नेम सेम है तो आप बना सकते हैं ठीक है बेस्ट वन जो आप यूज करना डबल अंडरस्कोर कंस्ट्रक्ट बस यह लिखना डबल अंडरस्कोर कंस्ट्रक्ट यह बन गया अपना कंस्ट्रक्टर फंक्शन अपना लगाता एप्लीकेशन स्टार्ट फॉर कंस्ट्रक्टर वी नीड टू यूज दिस यस वी नीड अपना नाम ही दे सकते ना कंस्ट्रक्टर जो अपना नाम देता तो वो डिफॉल्ट हो गया या तो क्लास नेम दे दो या कंस्ट्रक्ट की कंस्ट्रक्ट इज अ कीवर्ड टू क्रिएट अ कंस्ट्रक्शन फंक्शन कंस्ट्रक्टर फंक्शन राइट चेक करिए कीवर्ड ही यही है स्टार्ट टू अंडरस्कोर बस आ गया ना एप्लीकेशन स्टार्ट इनू अपन हेडिंग से दे देने जेड़ा अपन समझना आसान होएगा चल रहा ना एप्लीकेशन स्टार्ट जिमें ही अपना ऑब्जेक्ट बनया अपने को स्पेशल फंक्शन है कंस्ट्रक्टर एंड डिस्ट्रक्टर आर द स्पेशल फंक्शंस दैट आर कॉल्ड ऑटोमैटिकली अपने आप कॉल होंगे अपन कॉल करवाने की नीड नहीं है हुण आपां कितें फंक्शन नूं कॉल करवाया कंस्ट्रक्टर नूं जस्ट वी हैव क्रिएटेड अ कंस्ट्रक्टर फंक्शन ते अपना कॉड ऑटोमैटिकली चल पिया हुण अपने कॉल एग्जाम्पल पुछ लेंदे आ नॉर्मली हर क्लास से भी फिर इहदा यूज़ कितें है जे आपां कॉल ही नहीं करवा रहे तो इहदा यूज़ कितें है लाइक आपां एप्लीकेशन बनानी किन्ने विजिटर आ रहे हैं साडे ऐप दे विच आपां कोई भी एप्लीकेशन क्रिएट किया प्रोजेक्ट किया उस आपां लगाना काउंटर लगा सकते हैं इस किन्ने टोटल विजिटर विजिट कर रहे हैं किसी भी तरह की स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट करवा सकते हैं कनैक्शन बिल्ड करवा सकते हैं अपना अपनी एप्लीकेशन का जो मल्टीपल अपन पता एवरी टाइम यूज होना ही होना तो उस अपने कंस्ट्रक्टर से वह डेटा लोड करवा सकते हैं सिंपल जे कंसैप्ट है जो प्रोजेक्ट्स करना कंप्लीट हो जाएंगे ठीक है जी हरी जी चलिए अगे
चलो आपां बनाया कंस्ट्रक्टर, नाउ हुण आपां बनावांगे डिस्ट्रक्टर। डिस्ट्रक्टर सिंपल सेम वे फंक्शन अंडरस्कोर डिस्ट्रक्ट एच थ्री ले लिया मैं, एप्लीकेशन क्लोज, एप्लीकेशन अपनी क्लोज हो गई, बिल्कुल एंड ते आ गई। अपा तो कॉल नहीं करवाया, जिथे मर्जी बनाओ एंड ते बनाओ, स्टार्ट करो। जो अपना ऑब्जेक्ट, जो अपनी फंक्शनैलिटीज, जो जो अपना क्लास के रिगार्डिंग कंप्लीट की है, जो कंप्लीट हुई ऑटोमैटिकली डिस्ट्रक्टर चल पाया। जो भी अपना इस एग्जीक्यूशन, जो भी फंक्शनैलिटीज आप करवानी वह करा सकते हैं। ना अपन कंस्ट्रक्ट फंक्शन कॉल करवाण की जरूरत पी, ना ही अपन डिस्ट्रक्ट की जरूरत पी। जैसे सर मल्टीपल क्लासेस होंगे, मल्टीपल फंक्शन होंगे, तो अभी विच यूज कर लेंगे तो पता चल जाएगा प्रोजेक्ट कितने का। जी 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 हाँ, आप क्लासेस बेस्ड चेक कर लेंगे। पूरे फंक्शन ते मतलब की आएगा, या मतलब की विच असि मल्टीपल यूज कर सकते हैं डिस्ट्रक्ट? नहीं नहीं, एक ही करेंगे अपन, लोड ही ना अपन जिन्नी फंक्शनैलिटीज आप एक फंक्शन से पा देंगे। हाँ, क्योंकि अपन पता चलना ही चलना वो कोड, तो अपन एक चे एग्जीक्यूट करने वास्ते वही कोड लगा देंगे एक ही फंक्शन से। डिस्ट्रक्ट नो ऊपर रह दो ताकि क्लियर हो सके ताकि ये बिल्कुल अपन डिस्ट्रक्ट नो ऊपर कर देने द्वारा एदा सीरियल नाल कोई मैटर नहीं, जिथे मर्जी लगाओ ये अपना उदो ही चलेगा जो ऑब्जेक्ट डिस्ट्रॉय होगा। करैक्ट, कंस्ट्रक्टर एंड कंस्ट्रक्टर अपनी थियोरटिकल पार्ट कितने तक कंप्लीट हो गया? कंस्ट्रक्टर क्लास क्रिएट करनी, क्लास यूज करनी, मेंबर वेरिएबल्स क्रिएट करने, मेंबर वेरिएबल्स यूज करने, फंक्शन क्रिएट करने, यूज करने, डिफरेंस बिटवीन इंक्लूड एंड रिक्वायर्ड डिफरेंट, डिफरेंस बिटवीन इंक्लूड वंस एंड इंक्लूड। करेक्ट, नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट, वी आर गोइंग टू लर्न अ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इनहेरिटेंस। इनहेरिटेंस नाम तो ही पता लग रहा है अपन, जो कुछ भी इनहेरिटिटी यस मिले कुछ भी वो रिगार्डिंग है अपन, जो अपनी नैचुरल लैंग्वेज से अपना गल कर दें, जिमें आप गल करिए भी ये पेरेंट्स तो मिले, ये उस गुण अवगुण पेरेंट्स तो आए, या ये बच्चों से ये चीज़ा जाए चल रही, उ आप प्रैक्टिकली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से इंप्लीमेंट करते हैं। कंसैप्ट केड़ा? इनहेरिटेंस। इट अलाउज हैविंग शेयर्ड प्रॉपर्टीज एंड फंक्शन बिटवीन रिलेटेड क्लासेस। यह की अलाउ करता? शेयर्ड प्रॉपर्टीज एंड फंक्शंस, प्रॉपर्टीज एंड फंक्शन शेयर करेगा बिटवीन रिलेटेड क्लासेस। जो क्लासेस आप रिलेट कर ली आपस से, उस अलाउ करेगा, ठीक है, आपस शेयरिंग। दिस फीचर अलाउ अस टू इंटरलेट क्लासेस, ये अपन की करेगा अलाउ करेगा क्लास नू आपस इंटरलेट करने वास्ते। टू एबस्ट्रैक्ट डेटा, डेटा एबस्ट्रैक्शन वास्ते। टू एबस्ट्रैक्ट डेटा एंड मैथड्स, डेटा एंड मैथड्स में एबस्ट्रैक्शन इंप्लीमेंट करने वास्ते। एंड इनक्रीज रीयूजेबिलिटी, रीयूजेबिलिटी में इनक्रीज करेगा। जिमें जिमें अपनी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज डेवलप होंगी रही, जिमें जिमें ये कंसैप्ट इंप्रूव होंगे रहे, इनहेरिटेंस ने बड़ा ही इंपोर्टेंट रोल प्ले किया। ऊप्स जेड़ा कंसैप्ट है इनहेरिटेंस तो बिना अधूरा, इनहेरिटेंस मस्ट है भी अपन होनी चाहिए है। जिन्हें भी अपना फ्रेमवर्क यूज कर रहे हैं, CMS यूज कर रहे हैं, नॉर्मली 100% श्योर है जिन्हें उन्होंने ओप्स इंप्लीमेंटेड होंगी है, तो वो चीज़ा आप कोर PHP ना लर्न करके देखना करो। कोई भी अपना केक स्टार्ट करते हैं, कोऑर्डिनेटर स्टार्ट करते हैं, जैन लारावल, यह चीज़ा अपन सिंटैक्स देखने मिल जाता। चलिए जी, इनहेरिटेंस की डेफिनेशन समझ लगी? जस्ट कि आपस इंटरलेट करेगा, शेयर करेगा प्रॉपर्टीज एंड फंक्शंस जिन्हें भी रिलेटेड क्लासेस होंगी। टाइप्स ऑफ इनहेरिटेंस, सिंगल इनहेरिटेंस, मल्टी लेवल इनहेरिटेंस। वी कैन यूज टू टाइप्स ऑफ इनहेरिटेंस इन PHP, सिंगल एंड मल्टी लेवल। मल्टी लेवल इनहेरिटेंस मीन्स चाइल्ड कैन गेट प्रॉपर्टी ऑफ देयर पेरेंट। चाइल्ड जिहड़ा बच्चा प्रॉपर्टीज एंड फंक्शन गैट कर सकता अपने पेरेंट की।
एंड पेरेंट कैन ग्रुप गैट प्रोपर्टी ऑफ ग्रैंड पेरेंट, पेरेंट की भी गैट कर सकते हैं ग्रैंड पेरेंट की. सो इन दिस वे चाइल्ड कैन गैट ऑल्सो सम प्रोपर्टी ऑफ देयर ग्रांड ग्रैंड पेरेंट, दादे तो फादर्स, फादर्स तो चाइल्ड. आपस हो गया जिन्ने मर्जी लैवल्स हायरार्की बनी रहे, कोई चेंज की कोई लिमिट नहीं है, आप अगे तो अगे यूज कर सकते हैं. ये इस तो ही रिलेटेड होंगे समहाउ चाइल्ड थीम जड़ी होंगी है. हाँ इस तो ही रिलेटेड है. एक कोर कंसैप्ट कंसैप्ट तो ही है बट ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से आप कि इंप्लीमेंट करना वो देखना कोर से. ठीक है जी. एक सी सी प्लस प्लस आप पढ़ी होनी बीटेक बी सी ए वगैरह से मल्टीपल इनहेरिटेंस. तुसी कल आर एन डी करके दसना वाई वी कांट यूज मल्टीपल इनहेरिटेंस इन पी एच पी. आप क्यों नहीं यूज कर सकते, आप नहीं कर सकते, पॉसीबल नहीं है, बट क्यों नहीं कर सकते ये पढ़ के मैं कल दसना. ठीक है. ठीक है सुखिंदर जी. करिए आप सिंगल इनहेरिटेंस. सिंगल इनहेरिटेंस कंसैप्ट है, कन्फ्यूज नहीं होना, यूज करना तो इंप्लीमेंट करके देखना. चलो सिंगल इनहेरिटेंस आप कर रहे फर्स्ट डॉट पी एच पी क्रिएट की थी, यूज फर्स्ट डॉट पी एच पी क्रिएट की थी, इन्हों हटा दिए तो ये चीज़ा इंप्लीमेंट करके देखनी है. मैं की क्लास फर्स्ट डॉट पी एच पी एक मैं बना रहा ये सपोज करो अपने को होगी क्लास पेरेंट ना एक क्लास और बनाती सी एल एस फर्स्ट चाइल्ड. सी एल एस फर्स्ट चाइल्ड नाम की एक क्लास क्रिएट करती. गलती चलो जी. ठीक है सुखिंदर जी. अब क्लास फर्स्ट क्रिएट करती. हूँ क्लास फर्स्ट दे विच की है जैनुअन जो नेम दे दें आप. क्लास फर्स्ट आप एज्यूम करने परसनस की है, ये आप एज्यूम कर देने क्लास सिटी. ठीक है सिटीज जो जो परसन की सिटीज है. हूँ चेंज नाम चेंज कर दें थोड़ा जहा रिलेटेड मिल गया अपन क्योंकि यदि आप प्रैक्टिस करके अपन पता परसन दे रिकॉर्डिंग बना रहे हैं नेम एज पास कर रहे हैं नेम एज आप यूज करके देख रहे हैं. हूँ देखो सी एल एस फर्स्ट इस आप दो मैंबर वेरिएबल्स डिकलेयर किए ही आप हम एज ए नॉर्मल प्रैक्टिकली गल करिए आप दो एक परसन है वो सिटी भी डिस्क्राइब करनी है सिंपल जी सिटीज भी डिस्क्राइब करनी है. आप नाम देता सी एल एस सिटी. हूँ सी एल एस सिटी तो कल्ली कुछ भी नहीं हो सकती ना. चंडीगढ़ मोहाली पंचकूला कुछ भी लगा लो इट्स नथिंग. हूँ किसी परसन की है उस लोग ही रेंगे आप डिफाइन करने हैं. मैं एक वेरिएबल होर ले रहा वेरिएबल का नाम ले रहे सिटी. ठीक है डिफॉल्ट सिटी आप सैट कर देने चंडीगढ़ करेक्ट. फंक्शन गेट परसन सिटी सेट परसन परसन की सिटी सेट करनी गैट परसन सिटी परसन की सिटी गैट करनी. हूँ परसन की डिटेल अपने को देखो या तो मैं की करा ये डिकलेयर करा थले भी दो वेरिएबल होर डिकलेयर करा परसन की सिटी भी सेट करनी है करैक्ट. मान लो मैं हूँ आप सैट वाला कोड की लिख रहे सिंपल ही लिख रहे ना डॉलर दिस परसन वैल्यू नाम देगा उनका दो पैरामीटर ले लें आप सेम जिमें पहला ले रहे नेम एक एज तीन ले लें सिटी. ठीक है नेम आया आप असाइन करता नेम नू सेम एज आई आप असाइन करती एज नू करेक्ट. सिटी आई आप असाइन करती सिटी नू गैट परसन सिटी ये आप कर रहे हैं सेम जिमें आप वैल्यू गैट कर रहे थे उपर वाला कोड ही एक बार कॉपी कर रहा मैं
सिटी इत्थे करता सिटी ठीक है मैं की कर रहा शेयर हूँ देखो हूँ एज ए रूल अकॉर्डिंग टू रूल कोई भी रिलेशन नहीं आपस इन्हों का अपन नेम इतने भी पास कर रहे हैं एज इतने भी पास कर रहे हैं परसन डिटेल इतने भी सैट कर रहे हैं इतने भी गैट कर रहे हैं करैक्ट सिंपल जहा काम है कोई भी रूल नहीं है अपने को बट मैं चाहना शेयर करने इनफोरमेसन सैट वैल इनफोरमेसन सैट कर रहे इतने कॉल करवा रहे आप नेम एज मैंबर वेरिएबल्स अपने को उपर डिकलेयर है मैं इन्होंने दोनों शेयर दे गया चलो पब्लिक लगाना जरूरी है अपने को वेरिएबल्स नाल उसका एक्सेस मोडिफायर डिकलेयर करना जरूरी है ठीक है हुण आपां जे आपां सिंपल जिहा काम कर रहे सी नॉर्मल जो हुण तक आपां फाइल की फस्ट चोट पी एच पी इहदे क्लास फस्ट की जगह मैं ऑबजेक्ट बना रहा हूँ क्लास सिटी का ठीक है क्लास सिटी का पुरानी फाइल्स अपने को क्लास सिटी के मैं रीड कर रहा वैल्यू हूँ गैट परसन सिटी परसन की डिटेल रीड कर रहा विद सिटी सिटी की इनफोरमेसन के नाल सैट करना मैं सैट परसन सिटी नवप्रीत करैक्ट एक अपने सिटी भी पा रहे ही आप मोहाली हैरी जी नाल भी पाता अपना चंडीगढ़ प्रिंस नाल भी पाता अपना पंचकूला ठीक है तीन सिटीज आप डिकलेयर कीतियां नाल नाल आप इनफॉर्मेशन गैट भी कर ली करैक्ट जिमें अपन लास्ट एप्लीकेशन की सेम सिंपल जी एप्लीकेशन आप करके देखी चल रहा सुखविंदर चंडीगढ़ नवप्रीत मोहाली हैरी चंडीगढ़ प्रिंस पंचकूला चार रिकॉर्ड आ रहे बट मैं कि चाहना इंप्लीमेंट करनी है यह जी प्रोपर्टीज़ है मैं पता कॉमन जी प्रोपर्टीज़ है जी परसन वास्ते इतने भी यूज हो रही है इतने भी यूज हो रही है मैं डिकलेयर ना करनी पैन मैं इतों हटा दिना जो मैं हम इतों हटा देंगा तो उत्थे की आ गया अपने को एरर आ गई क्योंकि नेम तो एज एग्जिस्ट नहीं करते करैक्ट बाद चो उन्हें चलो रीअसाइन करती बट पहले वह नहीं करते एरर देती सी एल एस फर्स्ट नूं आपां की करते हैं इनहेरिटेंस एक्सटेंड कीवर्ड इज यूज टू इंप्लीमेंट इनहेरिटेंस एक्सटेंड कीवर्ड इज यूज टू इंप्लीमेंट इनहेरिटेंस ठीक है एक्सटेंड कीवर्ड लगाना हूँ आप जिनी भी ये पब्लिक ते प्रोटेक्टेड प्रॉपर्टीज़ एंड फंक्शंस है आप इजली गैट कर सकते हैं कोई भी इस आपू एरर नहीं आएगी फंक्शन सारा डिस्क्राइब करना पड़ेगा ना नेम एंड एज का हाँ जी कड़ा नेम एज जो प्रीवियस क्लास फर्स्ट विच है वो तो सू नहीं अब पब्लिक है ना हम आप इनहेरिट करती जो यदि पब्लिक प्रोपर्टीज फंक्शन से ना वो एक्सेसिबल हो जाएंगे चाइल्ड क्लास चाइल्ड क्लास के अपने को सी एल एस सिटीज इनहेरिट कि मतलब आप कह सकते हैं ये पेरेंट है पेरेंट्स चो कुछ एक बेनीफिट्स मिल गए चाइल्ड को हुण नेम ते एज डिकलेयर करने की जरूरत नहीं भी क्योंकि ऑलरेडी पेरेंट से डिकलेयर है से फंक्शन में भी फिर ऐसे डिस्क्राइब नहीं करेंगे सेट फंक्शन से भी बिल्कुल कंस्ट्रक्टर एंड डिस्ट्रक्टर भी कॉल होए पेरेंट दे आपा नहीं कॉल करवाया किसी का देखो नहीं अगर ये नेम और एज ऐसे हटा दिए मतलब की है भी ये जो वैल्यू चुक रहे है अपने को चुक रहे है पेरेंट तो ले रहे है ठीक है ठीक है देखो आप फाइल जो एग्जीक्यूट करवाई अपना कंस्ट्रक्टर एंड डिस्ट्रक्टर ऑटोमेटिकली कॉल हो रहा है एक कंस्ट्रक्टर एंड डिस्ट्रक्टर अपने को किस का पेरेंट का सर अगर एक सॉरी कोई नहीं यूज फर्स्ट वाला अगर ये फाइल से सारा कोडिंग अगर उत्थे आंदी देन देयर वुड बी नो नीड टू डू दिस थिंग्स आल्सो ना वो तो फिर ऑटोमेटिकली कर लेना
ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਰਿਕੁਆਇਰ ਪੈਣੀ ਹੀ ਪੈਣੀ ਸੀ ਜੋ ਆਪਣਾ ਵਰਕ ਹੈ ਉਹ ਜਸਟ ਵੀ ਆਰ ਯੂਜ਼ਿੰਗ ਜਸਟ ਹਾਊ ਟੂ ਯੂਜ਼ ਕਲਾਸ ਇਨ ਅਨਦਰ ਵੇ ਇਸ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਡਿਟੇਲ ਹੈ ਮਤਲਬ ਸੈੱਟ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਨੌਕਰੀ ਦੀ ਵੀ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਡਾਟਾ ਫੈਚ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਡੇਟਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਡੇਟਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਬਟ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਡੇਟਾ ਪਾਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਕੋਲ ਕਰਵਾਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਸੈੱਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਡੇਟਾ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਸੈੱਟ ਪਰਸਨ ਸਿਟੀ ਕਰਵਾਇਆ ਸੇਮ ਸੈੱਟ ਪਰਸਨ ਸਿਟੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਵਿੱਚ ਇੱਧਰ ਡੋਲਰ ਨੇਮ ਨੇਮ ਅਤੇ ਏਜ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਰੰਟ ਕਲਾਸ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਰਿਹਾ ਪੇਰੈਂਟ ਕਲਾਸ ਤੋਂ ਮੈਂ ਉਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸਰ ਪੇਰੈਂਟ ਕਲਾਸ 'ਚ ਅਗਰ ਸਾਰਾ ਡੇਟਾ ਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਲਿਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਪੈਂਦੀ ਨੇਮ ਏਜ ਹਾਂ ਪੇਰੈਂਟ ਕਲਾਸ 'ਚ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤਾਂ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ ਲੋੜ ਪੈਂਦੀ ਉਹੀ ਇਹ ਤਾਂ ਜਸਟ ਆਪਾਂ ਸਿੱਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨਾ ਦੋ ਕਲਾਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਕਿਵੇਂ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇ ਕਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿਵੇਂ ਡੇਟਾ ਆਪਸ 'ਚ ਐਕਸਚੇਂਜ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਪੇਰੈਂਟ ਟੂ ਚਾਈਲਡ ਜੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਰ ਆਪਾਂ ਮਲਟੀਪਲ ਇਨਹੈਬਿਟੈਂਟਸ ਯੂਜ਼ ਕਰੀਏ ਇੱਕ ਕਲਾਸ ਹੋਰ ਯੂਜ਼ ਬਣਾ ਕੇ ਸੀ ਐਲ ਐਸ ਫੁੱਲ ਫੁੱਲ ਡਿਟੇਲ ਨਾਮ ਦੀ ਕਲਾਸ ਬਣਾ ਲਈ ਆਪਾਂ ਇਸ 'ਚ ਆਪਾਂ ਐਕਸਟੈਂਡ ਕਰਤੀ ਹੈ ਸੀ ਐਲ ਐਸ ਸਿਟੀ ਕਰੈਕਟ ਇਹ ਜਸਟ ਆਪਾਂ ਕਲਾਸ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤੀ ਨੋਰਮਲ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤੇ ਹਜੇ ਕੋਈ ਵੀ ਫੰਕਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਐਗਜੀਕਿਊਟ ਜਾਂ ਰਾਈਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਆਪਾਂ ਆਪਾਂ ਕਲਾਸ ਦਾ ਓਬਜੈਕਟ ਕਿਹੜਾ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਸੀ ਐਲ ਐਸ ਫੁੱਲ ਡਿਟੇਲ ਦਾ ਫਿਰ ਵੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਕੋਡ ਤਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਨਾ ਇੱਥੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖੀਏ ਆਪਾਂ ਜਸਟ ਇੱਕ ਸਿੰਪਲ ਬਲੈਂਕ ਕਲਾਸ ਲਈ ਕਲਾਸ ਸਿਟੀ ਇਨਹੈਡ ਕਰਤੀ ਉਸ 'ਚ ਕਲਾਸ ਸਿਟੀ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਫੰਕਸ਼ਨ ਸੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਉਹ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਇਸ 'ਚ ਆ ਗਏ ਇਨਹੈਡ ਕਰਨ ਨਾਲ ਇਹਦੇ 'ਚ ਦੋ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਨੇਮ ਅਤੇ ਏਜ ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਪੇਰੈਂਟ ਟੂ ਪੇਰੈਂਟ ਇਹ ਗ੍ਰੈਂਡ ਪੇਰੈਂਟ ਹੋ ਗਈ ਇਹ ਪੇਰੈਂਟ ਹੋ ਗਈ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਚਾਈਲਡ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਵੇਂ ਉਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਪੇਰੈਂਟ ਪੇਰੈਂਟ ਦੀ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਗ੍ਰੈਂਡ ਪੇਰੈਂਟ ਦੀ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਪੇਰੈਂਟ ਕੋਲ ਆ ਗਈ ਪੇਰੈਂਟ ਦੀ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਚਾਈਲਡ ਕੋਲ ਚਲੇ ਗਈ ਆਪਸ 'ਚ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਬਣ ਗਿਆ ਇੱਕ ਚੇਨ ਬਣ ਗਈ ਓਬਜੈਕਟ ਆਪਾਂ ਕਿਹਦਾ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖਣਾ ਆਪਾਂ ਓਬਜੈਕਟ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸੀ ਐਲ ਐਸ ਫੁੱਲ ਡਿਟੇਲ ਦਾ ਸੀ ਐਲ ਐਸ ਫੁੱਲ ਡਿਟੇਲ ਕੋਲ ਆਪਣਾ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੋ ਕੁਛ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਉਹ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੇਰੈਂਟ ਤੋਂ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜੋ ਵੀ ਉਹਨੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਹਾਰਡ ਵਰਕ ਕਰਕੇ ਜੋ ਡਿਫੋਲਟ ਫੰਕਸ਼ਨੈਲਿਟੀਸ ਆਪਣੀ ਲਗਾ ਰੱਖੀ ਹੈ ਮੈਂਬਰ ਵੈਰੀਏਬਲਸ ਲਏ ਉਹਨੇ ਕੁਛ ਸਿੰਪਲ ਜਿਹੇ ਮੈਂਬਰ ਵੈਰੀਏਬਲਸ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਪੇਰੈਂਟ ਤੋਂ ਲੈ ਲਏ ਮਤਲਬ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਮਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਫੈਕਟਰਸ ਕੋਮਨ ਫੰਕਸ਼ਨ ਕੋਮਨ ਵੈਰੀਏਬਲਸ ਆਪਾਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ 'ਚ ਕਰਨੇ ਵੀ ਹੈ ਸਿੰਪਲ ਇਨਹੈਰੀਟੈਂਸ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰ ਲਈ ਸਿੰਗਲ ਇਨਹੈਰੀਟੈਂਸ ਮਲਟੀ ਲੈਵਲ ਇਨਹੈਰੀਟੈਂਸ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕੱਲ੍ਹ ਸਟੱਡੀ ਕਰਕੇ ਦੱਸੋਗੇ ਵਾਏ ਵੀ ਕਾਂਟ ਯੂਜ਼ ਮਲਟੀਪਲ ਇਨਹੈਰੀਟੈਂਸ ਇਨ ਪੀ ਐਚ ਪੀ ਨੈਕਸਟ ਕਲਾਸ 'ਚ ਆਪਾਂ ਸਿੱਖਣਾ ਐਕਸੈਸ ਮੋਡੀਫਾਇਰ ਐਕਸੈਸ ਮੋਡੀਫਾਇਰ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਚੈੱਕਸ ਲਗਾਉਣੇ ਹੈ ਰਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਕਰਨਾ ਡੇਟਾ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਕਿਵੇਂ ਦੇਣੀ ਹੈ ਕਿਸ ਨੂੰ ਦੇਣੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕਿਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਅੱਜ ਦੇ ਲਈ ਇਨਫ ਹੈ ਇੰਨਾ ਇੰਨੀ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਨੀ ਹੈ ਥੈਂਕ ਯੂ